Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining everybody. Thank you so much for liking the guidance yesterday. Indeed, it was a very detailed guidance. तो हमें काफ़ी डीप इंसाइट्स भी मिला उससे एंड थैंक यू सो मच फॉर लाइकिंग दैट. इन टुडेज गाइडेंस वी आर चेकिंग अप ऑन द सेम गाय, वॉट इज गोइंग ऑन इन हिज माइंड एंड वॉट इज ई डूइंग, हाउ आर द एनर्जीज अराउंड हिम. इट विल बी अ डिटेल्ड रीडिंग बट इट विल नॉट बी एज डिटेल्ड एट यस यस्टरडे, क्योंकि कल का रीडिंग मैंने बहुत ज़्यादा ही डिटेल्स में किया था. देर वर मोर देन 40 कार्ड्स, but this won't be as detailed, but nevertheless I think it will be good enough for us to know you know what is going on in his mind and everything. Nevertheless, we are going to still do the Celtic and find out uske center mein kya ho raha hai, uske dimag mein kya chal raha hai, wo kaise behave kar raha hai, subconscious mein kya play kar raha hai, aur uske hopes, fears, recent future, past, late future, sara cheez hame pata chal jayega. So let's start and see what is going on in the mind of this guy, okay? So let's start. Gods, Goddess, Angels, Archangels, Spirit Guides, Mother Kema, Kali, Om Ganesha Nama, Jap Jam Bali, my dear friend, this will be the poem, my dear guardian angels, please tell us what you do. What is going on in his mind, what is playing in his environment, what are things around him. We thank you for the divine guidance and blessings coming for us through this question. Thank you so very much. This is playing at the center of his life. A new beginning, a new thought, a solution to a problem. Not able to control situation. Judgment day aa gaya hai. Subconscious level mein this guy knows that the judgment day has arrived and there is no way he can avoid it. The people are awakened. There is no way he will be able to make fool of people anymore. The status quo has changed. आपको याद है ये वाला रीडिंग कल आया था, एट द बैक ऑफ द टेक में था, जहाँ पे मैंने बोला था कि दीज आर द पीपल हु लव टू कंट्रोल पीपल एंड हाउ दे डोंट वॉन्ट एनीबडी टू स्टैंडिंग नेक्स्ट टू देम, दे वॉन्ट पीपल टू बेग टू हिम एंड दे वॉन्ट टू बी अ बिग मसीहा, दे वॉन्ट टू बी They promote being human and stuff, but they want you to beg. So वही कार्ड आ गया है, but status quo change हो गया है. The things are no more in this position. So ये बंदा जो यहाँ पे खड़े होके king बनता था and he used to help people and give dan and stuff, अब इसका पूरा situation change हो गया है. Now he is in this position. He is at the receiving end and the people are behind him hunting for his life. This is beautiful. Illusion हो गया है, कुछ समझ नहीं आ रहा है क्या करेगा. Sun is going down in his career. Wow. काफी stress है. Oh my God, see this thing. He is planning to run away. He is planning to run away. And this is what exactly is coming in the news also, that they have made the plans to these people have packed their bags with the family and they have made the plans to leave India, and this is exactly what is happening. They are leaving India. Wow, amazing. New beginning. Wow. देखिए, व्हील ऑफ फॉर्च्यून हैज टर्न्ड अपसाइड डाउन. आई वाज एक्सपेक्टिंग दिस कार्ड. व्हील ऑफ फॉर्च्यून हैज टर्न्ड अपसाइड डाउन इन देयर लाइव्स. पेज ऑफ कप्स. एस ऑफ वंड्स.
ओके, आई एक्सप्लेन दीज कार्ड्स, ये बैक में है गॉड्स कार्ड, इट सेज एंजल्स आर एंजल्स, स्पिरिट कार्ड्स, स्पिरिट गाइड्स, सरेंडर द ड्रामा है, टू एंजल्स प्लीज टेल अस, थैंक यू सो मच फॉर द गाइडेंस कमिंग फॉर दिस क्वेश्चन, एनीथिंग दैट यू वांट अस टू नो अबाउट दिस गाय, व्हाट इज ही गोइंग थ्रू. सरेंडर लो इज सेल्फ एस्टीम, इसका लो सेल्फ एस्टीम हो गया है. सरेंडर द डिनायल है, ही इज सरेंडरिंग द डिनायल. कंट्रोल द पीपल आ गया है गाइस, वाओ. ऑलराइट, तो ये वाला कार्ड हमने कल भी देखा था, कंट्रोल द पीपल. सो दिस इज अबाउट द सेम गाय एंड द सेम कार्ड, सो डेफिनेटली ही इज द वन हु लाइक्स टू कंट्रोल पीपल. सरेंडर डिनायल भी आया है, सो दिस पर्सन इज स्टिल थिंकिंग कि थिंग्स विल चेंज एंड ही विल बी एबल टू कंट्रोल द पीपल बैक अगेन. जिस तरह से ये लोगों ने डेकेड्स, दे वर द बादशाह ऑफ इंडिया, दे हैव रूल्ड द इंडियन हार्ट्स फॉर डेकेड्स, थ्री डेकेड्स, दे हैव बीन द सुपर हीरोज एंड स्टफ्स. They can't accept that the things have changed in their life. They can't accept that the wheel of fortune has turned upside down now. And that is the thing with time. Time is never the same. It keeps changing. तो उनका wheel of fortune बिल्कुल उल्टा हो गया है, but they cannot accept, ये accept नहीं हो रहा है उनसे कि उनका wheel of fortune change हो गया है. After 30 years, things have changed. And the people were mad about him. The people are mad to hunt him. तो यहाँ पे देखिए डिनायल में है, दे आर नॉट स्टिल एक्सेप्टिंग एंड दैट इज वॉट इट इज. दीज पीपल आर इन डिनायल, इवन इफ दे आर गेटिंग ओल्ड, दे डोंट रियलाइज दैट दे आर गेटिंग ओल्ड. दे वॉन्ट टू स्टिल बी द हार्ट थ्रॉब ऑफ द कंट्री, विच इज नॉट पॉसिबल, बट दे लव टू कंट्रोल पीपल, उनको कंट्रोल करना अच्छा लगता है, एंड दे स्टे इन डिनायल, दे स्टे इन देयर टीनेज प्रॉबली. द व्हील हैज चेंज्ड एंड दे कैनॉट, they cannot see that, or probably they can see but they are not accepting it. Low self esteem, तो कहीं ना कहीं low self esteem को रहता है, तभी आपको ज़रूरत होता है कि आप लोगों को control करो. एक बात बहुत simple सी है, you know, when you are sure about yourself, when you are confident in who you are, then you don't feel the need to control people or to prove anything to people or to show off anything. You are just comfortable being who you are. You exude that easy confidence, that easy air about you. लेकिन जब आप दूसरे को control करना चाहते हैं, तभी पता चलता है कि there is something that is missing within me. तभी मैं दूसरों को control करना चाहता हूँ. तो ये cards में बहुत ही एक psychological depth है इसमें, which can be proved in थ्रू साइकोलॉजी, कि कैसे लोग जो जिनका अपना सेल्फ इस्टीम कम होता है, वही दूसरों को कंट्रोल करना चाहते हैं. तो ब्यूटिफुली दे आर इंटेंगलिंग विथ ईच अदर. और यहाँ पे देखिए डिनायल भी है, बिकॉज दे कंट्रोल पीपल, दे आर नॉट एबल टू कंट्रोल पीपल एंड दे आर स्टेइंग इन दिस डिनायल, यू अंडरस्टैंड. सो दैट इज हाउ इट इज, एंड दे वॉन्ट टू सरेंडर द ड्रामा बिकॉज ऑफ विच दे आर escaping, they are leaving India and going. That is what the news is ripe in media. और इसीलिए मैंने ये reading भी किया है. एक तो ये कल वाले reading का एक extension है, और अभी जो news आ रहा है कि they are packed their bags and they are ready to go, तो वो भी पता चल गया हमें कि yes, they are all set to leave India. Okay. They are expected, so he is expecting some new kind of beginning, एक lease of life मिल जाए, पर वो possibility अभी नहीं लग रहा है. क्यों lease of life क्यों चाहिए? क्योंकि they have been cornered, they have been pushed to the corner, they have been pushed to the cave, they are suffering a loss to their ego, they are suffering a emotional loss and their ego has gone through a major blow. जिसके कारण से वो इमोशनली लॉस होके दे आर गोइंग इनसाइड द केव. व्हाई? बिकॉज देयर इज अ व्हील ऑफ फॉर्च्यून दैट हैज कम्प्लीटली चेंज्ड 360 डिग्री. जैसा 30 इयर्स में नहीं हुआ था, वो अब हो गया है. और क्वाइट पॉसिबली यहाँ पे दो लोग हैं, यहाँ पे देखिए इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है. एक पेज जो आई थिंक हॉस्टाइल हो गया है, और ये जो क्वीन ऑफ ये पेंटिकल्स वाली लेडी है,
जो कि शी इज उसके कारण लगता है कि ये सारा हुआ है। तो ये सारा चीज है। एनीवेज ही इज एक्सपेक्टिंग सम काइंड ऑफ न्यू लीज ऑफ लाइफ बट लुक्स लाइक इट इज नॉट बीइंग पॉसिबल। तो बैक ऑफ द डेक में ये है, सेंटर में देखते हैं कि क्या हो रहा है। थिंग्स आर नॉट वर्किंग आउट फॉर हिम। ओके, एक कुछ प्लानिंग हो रहा है, दे आर वर्किंग ऑन समथिंग, ट्राइंग टू कंस्ट्रक्ट समथिंग बट इट इज नॉट वर्किंग आउट। बट दे आर ट्राइंग देयर बेस्ट टू कम अप विद सम काइंड ऑफ सोल्यूशन टू समथिंग बट लुक्स लाइक कि वो जो भी सोल्यूशन लाना चाह रहे हैं वो ला नहीं पा रहे हैं। दे आर नॉट एबल टू इम्प्लीमेंट एनी प्लानिंग, एनी न्यू आइडिया, एनी न्यू ब्रेक थ्रू। जो भी वो लाने का कोशिश कर रहे हैं इट इज जस्ट नॉट वर्किंग। वॉट एवर न्यू आइडिया दे आर कमिंग अप विथ इट इज गेटिंग बैकफायर्ड। और इन स्पाइट ऑफ ऑल द न्यू आइडियाज दैट दे आर थिंकिंग टू फाइंड अ सोल्यूशन टू द प्रॉब्लम, टू टेम द पीपल अराउंड, राइट, टू टेम द मास रेज, पीपल्स रेवोल्यूशन जो हो गया है, जो कि बिल्कुल वाइल्ड हो गया है। दे आर ट्राइंग टू कम अप विद अ सोल्यूशन टू टेम द लायंस। यहाँ पे लायन जो है ये सारे लोग हैं, ये पीपल का जो एक रेज है ना, एक पब्लिक, एक मास रेवोल्यूशन आ गया है उसको वो लोग कंट्रोल करने का चाह रहे हैं। मास रेवोल्यूशन के कारण जो व्हील ऑफ फॉर्च्यून बिल्कुल बदल उल्टा हो गया है, 360 डिग्री टर्न हो गया है, वाइल्ड हो गया है, उसको वो लोग कोशिश कर रहे हैं कि टेम कर पाए पर हो नहीं पा रहा है। पीपल आर वाइल्ड, पीपल आर वाइल्ड, पीपल आर हंटिंग फॉर देम, जस्ट लाइक फिरोशियस लायन, पीपल आर वाइल्ड। और यही लायन ने उसको कभी बहुत प्यार भी किया था, जनता ने उन लोगों को बहुत सराखों पे बैठाया था, पर अब चेंज हो गया है टाइम एंड इट इज़ नॉट पॉसिबल टू कंट्रोल द पीपल, इट इज़ नॉट पॉसिबल टू मेक पीपल फूल एनी मोर। उनको क्योंकि पता चल गया है कि जजमेंट डे आ गया है, कॉन्शियस सब कॉन्शियस लेवल में उनको पता चल गया है कि जजमेंट डे आ गया है। लोगों को अब बेवकूफ़ बनाना पॉसिबल नहीं है। जितना भी आपने उसके ऊपर एक पट्टी चढ़ा के रखी थी वो पट्टी पे अब रंग चढ़ने वाला नहीं है। और इसी चीज़ को वो लोग डिनाई कर रहे हैं। दे आर डिनाइंग दिस, दे आर डिनाइंग द जजमेंट डे। जजमेंट डे आ गया है, रिपोर्ट कार्ड डे आ गया है, सब कॉन्शियस को पता है ये बात, बट कॉन्शियसली वो लोग एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं एंड दे आर ट्राइंग टू टेम द फिरोशियस पीपल हु आर फिरोशियस, हु आर वाइल्ड फॉर द डीड्स दैट दिस पर्सन हैज डन और दैट इज कमिंग इन न्यूज और द वे ही इज बीइंग एसोसिएटेड विद द सुशांत मर्डर। पीपल आर वाइल्ड एंड बिहाइंड हिम एंड दो ही वॉन्ट्स टू कंट्रोल इट, गिव इट अ डिफरेंट शेप, साइज, कवर, पीपल आर नॉट एक्सेप्टिंग इट। इल्यूजन है यहाँ पे, देखो काफी इल्यूजन है, कुछ समझ नहीं आ रहा है। द पर्सन इज इन इल्यूजन राइट नाउ। इट्स ऑलमोस्ट लाइक यू नो, यहाँ पे भी देखिए ये नया नया आइडियाज लेके आना चाह रहा है टू मेक समहाउ मेक द मैटर वर्क, कैसे भी करके अपनी इज्जत संभाल ले या मैटर को संभाल ले, कोशिश कर रहा है, हर उपाय लगा रहा है कि मैटर को सॉल्व कर ले। हर तरह का उपाय लगा रहा है, दिमाग से भी लगा रहा है, पैसे भी डाल रहा है, लोगों को भी प्लीज कर रहा है, पावर के पास भी जा रहा है, हर चीज से वो कोशिश कर रहा है कि ये मैटर को सॉल्व कर ले, लोगों को थोड़ा सा शांत कर दे, थोड़ा सा मैटर समहाउ यू नो कंट्रोल में आ जाए, बट मैटर कंट्रोल में आ नहीं रहा है बिकॉज थिंग्स हैव टर्न्ड अपसाइड डाउन। देर इज नो बैलेंस इन नियर फ्यूचर, देर इज गोना बी नो बैलेंस। इसका स्टेटस क्यों चेंज हो चुका है, जो ये दानी बनता था, ही वॉज द ग्रेट सेवियर, ही वॉज द ग्रेट गॉडफादर, इसका स्टेटस क्यों चेंज होके 360 डिग्री ये भी टर्न हो गया है, व्हील ऑफ फॉर्च्यून भी टर्न हो गया है, आज इसका पोजिशन इस बेगर वाले में आ गया है वेयर ही इज प्लीडिंग फॉर मर्सी, ऐसा लगता है। एंड देर इज गोना बी नो इक्विलिब्रियम इन रिसेंट फ्यूचर, देर इज गोना बी नो जजमेंट आ गया है, इसका अपना कर्मा का टाइम आ गया, ये वाला जस्टिस यहाँ पे देखो एक स्केल है जो कि उल्टा हो गया है। तो इट्स जजमेंट टाइम फॉर हेम, इट इज कर्मा टाइम फॉर दिस गाय।
he will no more be able to control people or control the situation. Is ye suraj dekh rahe ho aap, the sun that was shining in his career for 30 long years. It never shadowed, it never went behind the clouds, it never came down. This has finally come down. ये जो उसके करियर पे सन शाइन करता था ना, ये अस्त होने लगा है. और ये बहुत ब्यूटीफुल है कि यहाँ पे आप देखो व्हील ऑफ फॉर्च्यून भी उल्टा आ गया है और सन भी उल्टा आ गया है. तो इसमें ये समझने का ज़रूरत है कि इन लोगों का भाग्य देखिए कितना मजबूत था. द डेस्टिनी हैज़ सपोर्टेड देम. द सन वॉज द सन जो कि एक लाइफ फोर्स एनर्जी होता है, देवर सन हैज़ सपोर्टेड देम. सन वॉज कॉन्स्टेंटली शाइनिंग इन द करियर्स. द व्हील ऑफ फॉर्च्यून वॉज मैसिव. जुपिटर एनर्जी, सन एनर्जी, इमेंस लव, इमेंस फैंडम और स्टारडम और पॉपुलैरिटी. बट अब ये सारा चीज़ ख़त्म होने लगा है. एंड दैट इज़ वाई, दैट इज़ वॉट दे के नॉट एक्सेप्ट. दे आर इन डिनाइल. जजमेंट डे आ गया है. जजमेंट डे मेजर आकाना का काज है. सारा जजमेंट सीधा आया है. दैट फेयर थिंग इज हैपनिंग. इफ दे आर बींग क्वेश्चन एंड इफ दे आर बींग पुट इन टू दी विटनेस बॉक्स, तो ये सही चीज़ हो रहा है. जजमेंट सही है. उन लोगों का टाइम उल्टा आ गया है. उनका ये टाइम भी उल्टा आ गया. सब चीज़ उल्टा हो रहा है. अगर देखो तो सेंटर ऑफ द रीडिंग में भी उल्टा चल रहा है, ये भी उल्टा चल रहा है, व्हील ऑफ फॉर्च्यून भी उल्टा चल रहा है, सन भी उल्टा हो गया है, इक्विलिब्रियम भी उल्टा हो गया है. एक चीज़ जो बस सही चल रही है वो है जजमेंट, क्योंकि अब जजमेंट लोगों के हाथ में है, पब्लिक के हाथ में है. एंड पीपल आर फेरोशियस टाइगर्स नाउ. और पास्ट में देखिए काफ़ी कंफ्यूजन है और स्ट्रेस है. अगर देखो तो काफ़ी स्ट्रेसफुल सिचुएशन है और कोशिश कर रहे हैं कि स्ट्रेस से थोड़ा बाहर निकल के कोई डिसीजन उन्होंने लिया है. देखो कोई डिसीजन लिया है एंड डिसीजन लिया है कि दे विल हैव टू लीव द कंट्री एंड गो. एंड काफ़ी स्ट्रेस में इन लोगों ने ये सिचुएशन डिसीजन लिया है. अगर आप ये देखो ज़रा तो काफ़ी कंफ्यूज थे क्या करें नहीं करें. एक दिमाग पे पट्टी चढ़ गई थी, सर आँख पे पट्टी बन गई थी, कुछ समझ नहीं आ रहा है कि क्या करो. और फिर फाइनली उन्होंने स्ट्रेस से बाहर निकल के एक डिसीजन लिया है कि दे विल लीव द कंट्री एंड दे विल गो. तो फिलहाल तो यही दिखा रहा है कि ये लोग कंट्री छोड़ के जा रहे हैं. So yes, this is the guidance. Guys, do let me know what you feel about the reading. Thank you so much for watching and I'll see you again. Take care. Bye.